गाइस वो पता क्या रहा है, बहुत से लोग आते हैं जहाँ पे ये शराब वगैरह पीते हैं और जहाँ पे बॉटल्स तोड़ देते हैं इस जगह पे, और जिससे कि इनको बहुत तकलीफ़ होती है, डॉग्स को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, जो कि ऐसा काम किसी को भी नहीं करना चाहिए। अगर पीते हो तो बॉटल्स को साथ में ले जाया करो, जहाँ मर्जी या कहीं साइड पे फेंक दिया करो। बस इधर बीच रास्ते में कांच मत तोड़ा करो। जो भी ये वीडियो देख रहा, अगर आप भी पीते हो कहीं पे जाके तो बॉटल को साइड पे फेंक दिया करो, आपकी वजह से इन्हें तकलीफ़ पहुंचती है। तो आज की वीडियो में इस पर से इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही न्यू वीडियोज़ के लिए।